Hello my dear friends, again a heartiest welcome to the Banik Smart Class. आज मैं आपको inequality का एक interesting concept में के बारे में बताने जा रहा हूँ. And that concept is the difference between the normal faults and definitely faults. And what is the difference between normal faults and definitely faults? ये अब मैं अभी आपको थोड़ा इसके बारे में बताने जा रहा हूँ. Suppose एक statement दिया गया है और वहाँ पे कुछ कंक्लूजन है, हमको चेक करना है कौन सा कंक्लूजन फॉल्स है. बट अमंग ऑल द कंक्लूजन व्हिच आर फॉल्स, देयर विल बी ए सर्टन कंक्लूजन व्हिच विल बी कॉल्ड एज डेफिनेटली फॉल्स. जितने सारे कंक्लूजन दिया होगा वहाँ पे सब अगर फॉल्स हो रहा है तो कोई एक कंक्लूजन आएगा, जो कोई एक कंक्लूजन को हम डेफिनेटली फॉल्स बोलेंगे. देन इसके बारे में हम पढ़ते हैं अभी. देन आई कैन राइट हियर, देन व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन नॉर्मल फॉल्स एंड डेफिनेटली फॉल्स. ये दोनों क्या चीज है, ये दोनों में क्या अंतर है, डिफरेंस है, राइट. सो नॉर्मल फॉल्स के बारे में अगर हम बात करेंगे, नॉर्मल फॉल्स किसको हम कहेंगे, नॉर्मल फॉल्स में देयर विल बी नो डेफिनेट रिलेशन. यहाँ पे कोई भी डेफिनेट रिलेशन नहीं आना चाहिए. बट डेफिनेटली फॉल्स हम किसको बोलेंगे, यहाँ पे एक डेफिनेट रिलेशन होना चाहिए. नॉर्मल फॉल्स में आई एम रिपीटिंग नॉर्मल फॉल्स में देयर शुड बी नो डेफिनेट रिलेशन, बट डेफिनेट फॉल्स में देयर शुड बी ए डेफिनेट रिलेशन. ओके, सो लेट्स एक्सप्लेन विथ एग्जाम्पल. सपोज यहाँ पे स्टेटमेंट में दिया गया है, नॉर्मल फॉल्स के बारे में मैं समझा रहा हूँ. यहाँ पे नॉर्मल फॉल्स में सपोज ए ग्रेटर देन बी लेस देन सी, क्लियर. सपोज यहाँ पे कंक्लूजन है, दैट इज कंक्लूजन नंबर वन, ए इज ग्रेटर देन सी. सो प्लीज टेल मी व्हाट विल द आंसर. इन दिस केस आवर आंसर विल बी फॉल्स. Why answer will be false? Because in this statement there is no relation between A and C. As there is no relation establishing between A and C, so we cannot derive any relation. So any relation regarding A and C that gives us a false result. So in this case A greater than C, yes, this will be false. Because there are two different symbols used in between A and C. Clear? अगर हम definitely false का एक example लेंगे, उसके बाद दोनों में difference देखेंगे और definition निकालेंगे. So suppose यहाँ पे statement दिया गया है, suppose A greater than B equal to C. Okay? And conclusion is A is less than C. Then students, please tell me what will the answer. In this case, yes, our answer will be false. Why? Now, because there is a certain relation establishing between A and C. There is a definite relation between A and C. And what is that relation? Now, that relation is A is greater than C. A greater than C relation is establishing here. But this A greater than C relation is not present in our conclusion. In our conclusion, it is written A is less than C. For this reason, it will give false result. Okay. Then, A less than C will be false in this case. In this case, A greater than C will be false. Then, we can say, what will be the exact difference between normal false? Now, in normal false, there is no definite relation establishing between the elements present in the conclusion. But in definitely false, there is a definite relation present. So, to satisfy the condition of a definitely false, a definite relation must be there. But to satisfy the condition of normal false, there should be no relation present in the elements.
क्लियर, देन वी कैन से, वी कैन राइट हियर, देयर शुड बी नो डेफिनेट रिलेशन इन द केस ऑफ नॉर्मल केस, बट वी कैन राइट देयर शुड बी ए डेफिनेट रिलेशन इन द केस ऑफ डेफिनेटली फॉल्स. A definite relation should be there. If a definite relation is not there, then we cannot say that is definitely false. That will be normal false. Clear? So, इसके बारे में हम एक example के through check करेंगे. What is normal false and what is definitely false? एक statement दिया होगा और एक conclusion दिया होगा. कंक्लूजन अगर दिया होगा तो statement दिया होगा उसको बोलेंगे reverse inequality. वहाँ पे check करेंगे कौन सा statement के लिए conclusion सही हो रहा है. अगर स्टेटमेंट दिया होगा और कंक्लूजन दिया जाएगा उसको बोलते हैं डायरेक्ट इनइक्वालिटी. वो चेक करेंगे कि कौन सा कंक्लूजन या स्टेटमेंट को सेटिस्फाई करे. ओके, सो मूविंग टू ए क्वेश्चन, इन व्हिच ऑफ दिस एक्सप्रेशन एल ग्रेटर देन पी, यस इन दिस केस इट इज रिटेन इट इज डेफिनेटली फॉल्स. अगर हम ये सब सारे स्टेटमेंट्स चेक करेंगे, अगर ये सारे स्टेटमेंट फॉल्स आ रहा है तो यहाँ पे कोई एक भी स्टेटमेंट आएगा जो डेफिनेटली फॉल्स होगा. सो डेफिनेटली फॉल्स के बारे में मैं पहले बता चुका हूँ. तो डेफिनेटली फॉल्स हम किसको चेक करेंगे ना, जो जिसमें एक डेफिनेट रिलेशन आएगा. जहाँ पे एक डेफिनेट रिलेशन आएगा वहाँ पे डेफिनेट फॉल्स सेटिस्फाई होगा. क्लियर, हम चेक करेंगे अभी स्टेटमेंट नंबर वन. यहाँ पे हम चेक करेंगे एल ग्रेटर देन पी, दिस शुड बी डेफिनेटली फॉल्स. यहाँ पे एल है, यहाँ पे पी है, तो यहाँ पे पी और एल के बीच में कोई रिलेशन आ सकता है क्या? नो. व्हाई रिलेशन इज नॉट एस्टैब्लिशिंग? बिकॉज इन बिटवीन पी एंड एल देयर आर टू डिफरेंट सिंबल्स आर देयर. In this case, greater than is there and also less than is there. So, as there are two different symbols present, we cannot move. As we cannot move, that means we cannot establish any relation. If we cannot establish any relation, so in this case, P and L के बीच में जो भी relation आएगा, वो false होगा. But we cannot say this is definitely false. Why? Now the logic behind this is there is no definite symbol establishing between P and L. So for this reason, option number A will not be our answer because there is no definite symbol establishing between P and L. Clear? Then second, L or P, हम चेक करेंगे यहाँ पे L है, यहाँ पे P है. What will be the relation? Now in this case, the relation will be L greater than P. Yes, L greater than P, यहाँ पे answer क्या होगा? Now L greater than P, answer यहाँ पे true होगा. But मुझे चाहिए L greater than P, that conclusion must be false. But यहाँ पे L greater than P true आ रहा है. So for this reason, we cannot choose option number B as our answer. क्लियर, देन चेक ऑप्शन नंबर सी. यहाँ पे चेक करेंगे एल और पी के बीच में. यहाँ पे एल और पी के बीच में हम रिलेशन एस्टैब्लिश नहीं कर सकते हैं. व्हाई, व्हाट इज द रीजन? द रीजन बिहाइंड दिस इज देयर आर टू डिफरेंट सिंबल्स आर यूज्ड बिटवीन एल एंड पी. आज देयर आर टू डिफरेंट सिंबल्स यूज्ड इन बिटवीन एल एंड पी, सो वी कैन नॉट derive any relation. As we cannot derive any relation, as we cannot move from L to P, so L greater than P, यहाँ पे false होगा, but we cannot say it is definitely false. So for this reason, option number C को हम answer के रूप में नहीं ले सकते हैं. Then check करेंगे option number D. Option number D में check करेंगे L और P के बीच में क्या आ रहा है answer? L और P के यहाँ पे आ रहा है L is greater than P and L greater than P यहाँ पे true हो रहा है. बट मुझे चाहिए एल ग्रेटर देन बी फॉल्स, सो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी नहीं हो सकता. फाइनली आंसर विल बी ऑप्शन नंबर ई. चेक कर देंगे यहाँ पे है एल, यहाँ पे है पी. व्हाट विल द एग्जैक्ट रिलेशन बिटवीन एल एंड पी? यहाँ पे रिलेशन आएगा एल इज लेस देन पी और पी इज ग्रेटर देन एल. अगर एल और पी के बीच में कोई भी रिलेशन आ रहा है, सो यस दिस विल बी डेफिनेटली फॉल्स, बट एल ग्रेटर देन पी के अलावा. So in this case, answer will be option number E. I hope you all understand this question. Then moving to the next question. Question number two, same concept. In which of these expression, A less than P, that is also written definitely false.
That is, A less than P will be false. So definitely false means there should be a definite relation between A and P as per our concept. Okay, so check the options. A less than P will be false. In this case, A is here. In this case, P is here. Then what will be the relation? Is there any relation established? No. Why? Because there are two different symbols used. As there are two different symbols used, we cannot move from P to A or A to P. As we cannot move, there will be no definite relation established. If there is no definite relation established, so it will not be definitely false. It will be false, but it comes under normal false. It will not be definitely false. So option number A will not be our answer. Then option number B, yahan pe hai A, yahan pe hai P. What will be the relation between A and P? In this case, A greater than P. A greater than P यहाँ पे आ रहा है true. अगर यहाँ पे A greater than P true आ रहा है, so obviously in this case A less than P will be false. So यहाँ पे A greater than P true आ रहा है, अगर यहाँ पे A greater than P true आ रहा है, तो यहाँ पे A और P के बीच में एक definite relation establish हो गया. और A के और A और P के बीच में अगर डेफिनेट रिलेशन एस्टेब्लिश हो रहा है, तो ये A लेस देन P यहाँ पे होगा डेफिनेटली फॉल्स. बाकी सारे ऑप्शन आप खुद चेक कर सकते हैं. जहाँ पे देखेंगे P और A के बीच में कौन सा रिलेशन आएगा, यहाँ पे कोई भी रिलेशन नहीं आ सकता है, बिकॉज देर आर टू डिफरेंट सिम्बल्स यूज. सो फॉर दिस रीजन वी कैन नॉट टेक ऑप्शन नंबर सी एज आवर आंसर. सिमिलरली ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पे चेक करेंगे A और P के बीच में कोई भी आ सकता है क्या? नो, देर विल बी नो डेफिनेट रिलेशन. ओके, सो ऑप्शन नंबर डी विल नॉट बी आवर आंसर. ऑप्शन नंबर बी हो चुका है, मैं सभी ऑप्शन थोड़ा चेक कर रहा हूँ. देन ऑप्शन नंबर ई, यहाँ पे ए है, यहाँ पे पी है, अगेन टू डिफरेंट सिंबल्स आर यूज्ड, सो वी कैन नॉट टेक ऑप्शन नंबर ई एज आवर आंसर. सो फाइनली क्वेश्चन नंबर टू आंसर बी ऑप्शन नंबर बी. क्लियर? देन मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर थ्री, इन व्हिच ऑफ दिस एक्सप्रेशंस एल ग्रेटर देन आर, अगेन क्वेश्चन दिया गया है डेफिनेटली फॉल्स. मैं आपको बता रहा हूँ व्हाट इज द डिफरेंस, नॉर्मल फॉल्स और डेफिनेटली फॉल्स, यहाँ पे ऑप्शन के माध्यम से. सो एल ग्रेटर देन आर, दैट शुड बी डेफिनेटली फॉल्स. यहाँ पे एल है, यहाँ पे आर है. एज आई सेड बिफोर, यहाँ पे क्या होगा ना, आर इज ग्रेटर देन एल आ जाएगा. अगर R इज ग्रेटर देन L आ रहा है, देन L और R के बीच में एक रिलेशन आ रहा है. अगर रिलेशन आएगा तो वो अगर वो L ग्रेटर देन R सेटिस्फाई नहीं हो रहा है, तो ये हो जाएगा आपका डेफिनेटली फॉल्स. यहाँ पे ऑप्शन नंबर A में आंसर मिल गया. बाकी थोड़ा ऑप्शन सब चेक कर लेते हैं. L और R, यहाँ पे L है, यहाँ पे R है. इज देयर एनी रिलेशन? यस, यहाँ पे L ग्रेटर देन R कंडीशन सेटिस्फाइज. बट व्हाट इज द कंडीशन? दैट इज ट्रू कंडीशन सेटिस्फाइज हियर. L ग्रेटर देन R, दिस कंक्लूजन इज ट्रू. बट मुझे क्या चाहिए? L ग्रेटर देन R, दैट कंक्लूजन शुड बी फॉल्स. So for this reason, I cannot take option number B as my answer. Similarly, option number C check करेंगे. यहाँ पे L है, यहाँ पे R है, यहाँ पे relation आ सकता है क्या? No. Why? Because there are two different symbols used. As there are two different symbols used, we cannot move from L to R. As we cannot move from L to R, then there is no definite relation established. If there is no definite relation established, so we cannot say that is definitely false. That comes under normal false. So option number C will be the wrong answer. Will be cancelled. Similarly, in this case, L is here, R is here. Again, two different symbols are used. We cannot move from L to R. So option number D will be the wrong answer. That is, it will be cancelled. In this case, what will be the relation between L and R? That will be R is less than L, because same direction, R is less than L. Or इसको हम क्या बता सकते हैं, L is greater than R, and L is greater than R, यहाँ पे क्या हो रहा है, L greater than R यहाँ पे true हो रहा है. बट मुझे क्या चाहिए, false. So I cannot take option number E as my answer. So final answer will be option number A. Clear? Then question number 4. Which of the following expressions is definitely false? यहाँ पे दिया गया है definitely false. और statement दिया गया है ये, that is K greater than O equal to G less than D greater than F equal to P greater than Q less than T. Conclusion दिया है, और
बोला है कि ये कंक्लूजन, कौन सा कंक्लूजन, ये स्टेटमेंट में डेफिनेटली फॉल्स में आएगा। सो डेफिनेटली फॉल्स का मतलब देयर शुड बी अ डेफिनेट रिलेशन सेटिस्फाई। नॉर्मल फॉल्स में कोई भी डेफिनेट रिलेशन सेटिस्फाई नहीं होना चाहिए, बट डेफिनेट फॉल्स में एक डेफिनेट रिलेशन सेटिस्फाई होना चाहिए। यहाँ पे चेक करेंगे हम के ग्रेटर देन डी, के यहाँ पे है, डी यहाँ पे है, हाउ मेनी टाइप्स ऑफ सिंबल्स आर यूज, थ्री टाइप्स ऑफ बट अपोजिट डिरेक्शन, एज दे आर अपोजिट डिरेक्शन, यहाँ पे ग्रेटर देन यहाँ पे लेस देन, वी कैन नॉट मूव फ्रॉम के टू डी, सो फॉर दिस रीजन के ग्रेटर देन डी विल बी फॉल्स, बट इट विल कैन नॉट से इट्स कॉल्ड डेफिनेटली फॉल्स। सो ऑप्शन नंबर ए विल बी कैंसल्ड। चेक एफ ग्रेटर देन टी, यहाँ पे है एफ, यहाँ पे है टी, एफ और टी के बीच में देखो यहाँ पे दो डिफरेंट डिफरेंट सिंबल यूज हुआ है। अगर दो डिफरेंट सिंबल यूज हुआ है, दोनों अपोजिट डिरेक्शन में है, वी कैन नॉट मूव फ्रॉम एफ टू टी, सो एफ ग्रेटर देन टी विल बी फॉल्स, बट वी कैन नॉट से इट इज कॉल्ड डेफिनेटली फॉल्स, एज देयर इज नो डेफिनेट रिलेशन प्रेजेंट, सो ऑप्शन नंबर बी विल बी ऑल्सो कैंसल्ड। चलो ऑप्शन नंबर सी, एफ लेस देन जी, यहाँ पे एफ है, यहाँ पे जी है, दो डिफरेंट डिरेक्शन में डिफरेंट डिफरेंट सिंबल यूज हुआ है, सो यू कैन नॉट मूव फ्रॉम एफ टू जी, सो ऑप्शन नंबर सी विल बी कैंसल्ड। व्हाई? नॉट ड्यू टू वी कैन नॉट मूव फ्रॉम एफ टू जी, एज देर इज नो डायरेक्ट रिलेशन फ्रॉम एफ टू जी, सो दिस विल बी ओनली नॉर्मल फॉल्स, वी कैन नॉट से दिस इज डेफिनेटली फॉल्स। सिमिलरली ऑप्शन नंबर डी, डी इक्वल टू क्यू, यहाँ पे डी है, यहाँ पे क्यू है, यहाँ पे चेक कीजिए डी और क्यू में, क्यू के बीच में एक डेफिनेट रिलेशन आ रहा है। व्हाट द डेफिनेट रिलेशन? डी इज ग्रेटर देन क्यू, इफ डी इज ग्रेटर देन क्यू, सो डी इक्वल टू क्यू यहाँ पे फॉल्स होगा, एंड इसको बोलते हैं कि यहाँ पे डेफिनेटली फॉल्स। दैट मीन्स ऑप्शन नंबर डी विल बी आवर करेक्ट आंसर, बिकॉज डी और क्यू के बीच में एक डेफिनेट रिलेशन आ रहा है, बट दैट डेफिनेट रिलेशन, दैट सिंबल इज नॉट प्रेजेंट इन आवर कंक्लूजन, फॉर दिस रीजन डी इक्वल टू क्यू विल बी फॉल्स, एंड एज देयर इज अ डेफिनेट रिलेशन एस्टैब्लिशिंग, सो दिस इज कॉल्ड डेफिनेटली फॉल्स, बट रेस्ट अदर्स आर कॉल्ड एज नॉर्मल फॉल्स। चेक ऑप्शन नंबर ए, पी लेस देन ओ, यहाँ पे पी है, यहाँ पे ओ है, as there is no direct relation, as there is no definite relation, this will be false, but we cannot say this is definitely false, this will be normal false. I hope you all understand this concept very well, okay? थोड़ा सा प्रैक्टिस कीजिए, मेहनत कीजिए और हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।